I am writing a program here. टीसेट फैक्टोरियल सर जरा एक बार और कर लो. तो ये लाइन तो कंपलसरी है, राइट? एवरीबडी नोज दिस. दूसरा एक और बात था कि मुझे एक नंबर देना चाहिए आपको, और उसके साथ में मुझे एक आई लगाना पड़ेगा, क्योंकि ये नंबर को वन से लेके वन टू थ्री इसका सभी वैल्यू मुझे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा. सो आई विल मेक अ नोट ऑफ दैट वेदर इट हैज स्टार्टेड फ्रॉम वन एंड इट हैज रीच्ड अप टू दैट नंबर. इफ नंबर इज फाइव इट शुड गो अप टू फाइव, राइट? Yes or no? I will start from 1 and it will go up to that number. That's the reason I'm using this I. And then you know that the answer can be bigger than the number. Yes. So for that I require a bigger place. Is that clear, students? इसके लिए मुझे किसकी जरूरत पड़ेगी? एक बड़ा place का जरूरत पड़ेगा. Factorial variable होगा that is going to be initially 1. Right? If I leave it as it is, it will take garbage. If I keep it 0, my answer will be 0. Now, ये लाइन भी सबको पता है, देर इज नो डाउट इन दिस. ये भी सबको पता है, राइट? फिर अब मुझे क्या करना पड़ेगा? आई हैव टू टेल द यूजर टू एंटर एन इंटीजर. अब मैंने यूजर को बोला, बाबा गिव मी वन इंटीजर. ये भी लाइन सबको पता है, नो नीड टू बाय हार्ट. स्टेप्स फॉलो करो. अब ये पता है तो आगे का क्या होना चाहिए इज यू विल बी रीडिंग द नंबर. After reading the number, now what should come in your mind that now whatever number I have got, let it be 5, 6, 7, whatever it is, I wanted to multiply all the digits before, that is from 1 to that number. So that means you want to repeat this process. We will be saying 1 into 1, 1, 1, then 1 into 2 is then 2, then 2 into 3 is 6, then 6 into 4 is 24. Aisa, ek repetitive process hona chahiye. And if you want to repeat something, for that I require one loop here, for loop, right? Which will begin from 1, which will go up to your number with an increment of 1. What I'll be doing here, my factorial is 1 initially, right? So it will say 1 into 1, fact is 1, I is 1. 1 into 1 is 1. Then I will become 2. Then 1 into 2 is 2. Then 2 into 3 is 6. Then 6 into 4 is 24. Aisa. Is that clear, students? Hello? Yes, sir. Yes, उसके बाद में वो हमारा फॉर लूप आंसर मुझे देगा. तो देन मुझे फिर प्रिंटएफ को बोलना है, प्रिंटएफ प्लीज प्रिंट व्हाट सर फैक्टोरियल, फैक्टोरियल ऑफ किसका, परसेंट डी मींस दैट नंबर इज व्हाट, परसेंट एल डी. डी नंबर इज इंटीजर, दैट्स व्हाई आई राइट एन, एंड फैक्टोरियल इज लॉन्ग इंटीजर, दैट्स व्हाई फॉर दैट आई हैव रिटन परसेंट एल डी. So I got the answer, everything. Is there any need to buy at the program? Look at the first line. Void main likhna hai. Phir variable do declare karne hai. Phir ek tisra factorial ke declare karna hai. Phir maine stage ko clear kiya. Phir maine user ko bola number do. Number read kiya. Baad mein kya hai? For ko bola bhai 1 se n tak multiply kar do. Aur print ko bola display kar do. Is there any problem in this, students? No. Factorial.c. अब रन करके चेक करते हैं हम लोग. रन करो बाबा. आई सेट 5, सो इट इज सेइंग 5 इज 120. देन आई विल से 6, सो इट सेज 6 इज 720. आर यू गेटिंग द आंसर? यस यस सर. अभी और बोलो, इसमें क्या एक्सप्लेन कर सकते हैं अगर किसी को नहीं समझ रहा है तो. गो लाइन बाय लाइन. मुझे बोलो कि सर ये लाइन मुझे अभी भी नहीं समझ रहा है. Then I will explain you. That's not a problem. Clear your doubts. I always welcome your doubts. Any program which I have written till date, if you have not understood, chalo, today we'll keep a revision session for all my programs. All the programs which is there on your notebook, if you wanted me to revise any of the program or all the programs, I don't mind. I don't want to move ahead until and unless my students understand everything. Bolia students, what is your next program? Hello? Anyone? Option is given to all the students. Anyone? Which is the next program you want me to? Bolia sir. Sir, in this we put factorial equals to 1 because garbage will come. Can you explain that part again? So we'll see practically. We will see practically. Okay? Ye maine 1 ko hata diya, right? Is that clear? Hello?
एंड हम लोग इसको प्रैक्टिकली करके देखते हैं कि बाबा अभी अगर वन नहीं है तो फैक्ट में है क्या. लेट अस प्रिंट द वैल्यू बिफोर यू नो, पहले एक वैल्यू प्रिंट करके देख लेते हैं अभी फैक्ट के पास क्या है. सो आई एम जस्ट ट्राइंग टू प्रिंट द फैक्ट, लेट अस चेक नाउ. ठीक है, और हम लोग एक छोटा नंबर देंगे. व्हाट इज फैक्टोरियल ऑफ टू स्टूडेंट्स, व्हाट इज फैक्टोरियल ऑफ टू. ये देखो क्या आया, एक मिनट एक मिनट, देखो मैं दिखा रहा हूं, मैं आपको रन करके दिखा रहा हूं. फैक्टोरियल टू ही तो टू ही होता है ना, राइट. लुक एट दिस आंसर, ये फैक्ट ये क्या दे रहा है. पहले मैंने फैक्ट का वैल्यू प्रिंट किया है. जिसने मुझे पूछा था सर ये वन का कॉन्सेप्ट बताओ, ये फैक्ट के अंदर देखो एक बड़ा नंबर छुपा के बैठा है. बैठा है कि नहीं. हेलो, बिफोर टेकिंग द नंबर मैंने बोला चलो एक फैक्ट में क्या है प्रिंट कर देते हैं. अब मैंने नंबर एंटर किया, भाई मुझे टू का फैक्टोरियल बताओ. तो अब ये क्या करेगा, ये नंबर को ही डबल कर देगा. देख लेना क्या किया इसने, क्या बता रहा है. स्टूडेंट्स कुछ समझ में आया. तो मतलब क्या हुआ, वो फैक्ट इंटू वन इज इक्वल टू फैक्ट जो भी वन गार्बेज लेता है, देन दैट गार्बेज इंटू टू इज न्यू गार्बेज. ये आंसर है क्या इसका, नहीं ना स्टूडेंट्स. हेलो, सो कैन आई लीव इट एज इट इज विदाउट असाइनिंग एनी वैल्यू. नो आई कैन नॉट लीव इट एज इट इज. कैन यू पुट इट जीरो, जीरो करेंगे तो सब पूरा जीरो ही हो जाएगा सर, बिकॉज जीरो इंटू वन इज जीरो, देन जीरो इंटू टू इज जीरो, जीरो इंटू थ्री इज जीरो, सब आंसर जीरो हो जाएगा, राइट. यस नो. कैन आई से अदर देन जीरो एंड, जीरो एंड वन के अलावा कुछ दे सकते हैं क्या. जीरो तो नहीं दे सकते, वन के अलावा टू दे सकते हैं क्या. स्टूडेंट्स इमेजिन करो, जस्ट टू दे दिया, मान लो आपने टू दे दिया, तो फैक्टोरियल टू निकालना है. आप मैथमेटिकली प्रोग्राम को भूल जाओ, मैथमेटिकली अपने माइंड में करो कि सर फर्स्ट टाइम मतलब फैक्टोरियल टू करना है तो माई आई हैज टू रन टू स्टेप, वेन आई इज वन एंड वेन आई इज टू, दैट इज वन इंटू टू करना है, दो बार करना है, राइट ना स्टूडेंट. यस नो. तो फर्स्ट टाइम वेन आई विल बी वन, वेन आई इज वन, राइट नाउ सपोज इन केस यू आर कीपिंग फैक्ट एज टू. अगर आपने यहाँ पे टू रखा है, मान लो वन नहीं रखा, तो जब आई वन होगा तो आंसर क्या आएगा पता है, टू इंटू वन. तो वट इज द न्यू वैल्यू इन द फैक्ट इज टू, कीप दैट इन माइंड, टू इंटू वन इज टू. नेक्स्ट टाइम आई एक और स्टेप करेगा टू के लिए, सो दैट टाइम आंसर विल बी फैक्ट इज टू, आई इज टू, टू इंटू टू इज फोर हो जाएगा, फिर स्टॉप करेगा. सो माई नंबर वट आई हैव एंटर्ड इज टू एंड वट आंसर आई एम गेटिंग इज फोर, इज इट करेक्ट. No, so that means I cannot keep 2, 3, 4 or negative number or even 0, I cannot leave it as it is. Then what should be, what value to be assigned? 1. I hope you all have got it, why it is 1, why not 0, why not, yes, why we can't leave it as it is, right? Ab jara run karke dekho, agar 1 kiya hai to kya? Dekho, abhi maine 1 kar diya, isle print mein 1 aa raha hai, right? Can you see that number? Yes. Yes. And then अब आपको जो भी उसको बोलोगे फिर वो 1 से 24 तक मल्टीप्लाई करके 24 देगा. और अगर आपने 0 करके देख लो, जरा 0 करो और फिर बोलो कि भाई चलो मुझे देखो अभी 0 है, फैक्टोरियल 0 है, मैंने बोला 4 का फैक्टोरियल बताओ, ये बोलता है 0, वो तो सही बोल रहा है, राइट स्टूडेंट्स. बिकॉज एवरी टाइम वट एवर इज योर आई is getting multiplied by 0. 0 into 1 is factorial is 0. 0 into 2 is factorial is 0. 0 into 3 is 0, right? Mm-hmm. Now, anyone having any other doubts, difficulties, please do clear all your doubts. All of you. Hello? Yes, sir. Students, please, all of you, welcome. All your doubts are welcome today. Sir, bolo. Can you explain the if else and switch code? Kya, I didn't get what you said. Hello. So the if else and switch. If else and switch. If ये सब क्या है, controls हैं, control statement, control if statement, if else and switch. If
इफ मतलब एक क्या है कंडीशन होता है, इफ अगर वो कंडीशन आप सेटिस्फाई करोगे तो यू कैन डू एनीथिंग। जैसे कि मान लो पहले इफ यूज कहाँ करते हैं, अभी प्लेसमेंट आया है कॉलेज में, प्लेसमेंट कंपनीज आर सेइंग इफ यू आर अ स्टूडेंट ऑफ एसआईएस, इफ यू हैव कंप्लीटेड योर ग्रेजुएशन, इफ योर मार्क्स इज मोर देन सो एंड सो, इफ यू हैव क्लियर्ड माय एप्टीट्यूड टेस्ट, इफ यू हैव क्लियर्ड माय जीडी, इफ यू हैव क्लियर्ड माय एचआर, इफ यू हैव क्लियर्ड माय टेक्निकल, देन यू आर सेलेक्टेड। कितना कंट्रोल मेरे ऊपर डाल दिया उन लोग ने, इफ आर यू अ स्टूडेंट ऑफ एसआईएस, फर्स्ट बोल दिया नो, फिर चलो आउट, यू आर नॉट एलिजिबल। अगर वो क्लियर है तो हैव यू डन योर TYBSC कंप्लीट है, नो सर आई एम इन FY, आउट, यू आर नॉट सेलेक्टेड। इफ यू हैव क्लियर्ड योर TY, हैव यू गॉट मोर देन 60%, नो, देन आउट, यू आर नॉट सेलेक्टेड, राइट स्टूडेंट्स? हेलो, यस सर, यस सर। रियल लाइफ एग्जांपल से लो, तो जब सब इफ सेटिस्फाइड होगा एक साथ में तो ही आप कंपनी के अंदर जा सकते हो। व्हाट दे आर सेइंग इज दिस, सो इन रियलिटी मैनी लाइक बहुत बार, जैसे मैंने आपको रिजल्ट का एग्जाम्पल लिया था, वेर यू आर हैविंग 5 subjects, वेन आई विल टेल यू दैट यू हैव यू आर पास, इफ यू हैव यू क्लियर योर फर्स्ट सब्जेक्ट का इंटरनल, यस सर, एक्सटर्नल, यस सर, प्रैक्टिकल, यस, व्हाट अबाउट सेकेंड सब्जेक्ट, थर्ड सब्जेक्ट, फोर्थ सब्जेक्ट, इफ ऑल आर यस देन यू आर पास, इफ एनी वेयर यू आर नो देन यू आर फेल। स्टूडेंट्स यू विल गेट अ KT, ठीक है? और अभी बहुत सारे इफ और ये आते रहेंगे हमारी लाइफ में। चलो एक और इफ हम देखते हैं, राइट? ये इफ है ना, आई विल कीप ऑन टेलिंग यू इफ एंड स्विच। देखो इफ क्या होता है, इफ टेक्स मोर टाइम, वेयर एज स्विच, दोनों कजिन ब्रदर हैं। इफ भी वही काम करता है, स्विच भी वही काम करता है। अगर जैसे मंथ वाला जो प्रोग्राम था अपना, जहां पे हमने इफ किया था, इफ मंथ इज 1 January, इफ मंथ इज 2 February, इफ मंथ इज 3, तो इफ में अगर मंथ 1 डाला तो उसको जनवरी करके बाहर जाना चाहिए, लेकिन वो फिर भी चेक करते रहता है, इफ मंथ इज 2 नहीं भी है तो भी 12 तक जाएगा। और स्विच क्या करता है, आपने मंथ 1 डाला है तो जनवरी प्रिंट करेगा, ब्रेक हो गया और बाहर, तो हाँ, तो उसमें क्या हो जाता है, टाइम का वेस्टेज नहीं होता है, कम टाइम में आउटपुट आ जाता है, राइट? इफ में अगर आपका नंबर 12 डाला है तो 1 से ही स्टार्ट चेकिंग करेगा, इस मंथ इज 1, 2, 3, 4, बाद में जब 12 मिलेगा तो डिस्प्ले करेगा दिसंबर। स्विच क्या करेगा, डायरेक्टली वो केस में जाएगा, केस 12, और दिसंबर डिस्प्ले करेगा और बाहर, राइट? इज इट क्लियर स्टूडेंट्स? यस। सो हुअर इज आस्किंग दिस पर्टिकुलर प्रोग्राम, आई विल राइट द प्रोग्राम, दैट्स नॉट अ प्रॉब्लम। एंड इफ एल्स में क्या होता है, इफ एल्स, अगर देखो लाइफ में ऐसा नहीं कि एक बार मैंने इफ किया और ये ट्रू हुआ तो ही मुझे लाइफ में कुछ मिलेगा, फॉल्स है, यानी कि एल्स में जाना है, देन वी कैन ट्राई आउट सम अदर ऑप्शन। ऐसा नहीं कि मैं TCS के लिए ट्राई कर रहा था, नहीं मिला तो माई ऑल ऑप्शन आर क्लोज इन माई लाइफ, नो। इफ यू आर नॉट गेटिंग सेलेक्टेड इन TCS, एल्स, इफ आई नो, यू कैन ट्राई इन Infosys, यू कैन ट्राई इन विप्रो, यू कैन ट्राई इन एक्सेंचर, यू कैन ट्राई एनीवेयर, दैट्स नॉट अ ओनली कंपनी, राइट स्टूडेंट्स? Hello. Yes. If I will not get the admission in SIS, what will happen? Are you going to remain as it is? You are not going to continue your education? No. Else I will try. If I won't get here, else I will try. जैसे तुमने अभी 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 नीट और इंजीनियरिंग के चक्कर में थे सब लोग, and then if you don't get the admission, if I will get, I was searching for the college, मुंबई मिलेगा क्या, कौन सा IIT मिलेगा, and वो सब माइंड में चल रहा था। Else में अभी आ गए हम लोग तो, right? If I won't get this, then else what I'll be doing? Then you are finding out why I will go for BSc IT. If I BSc ही करना है तो better option I have decided I'll go for BSc IT. Now think on this, if I will not do well over here, then what are we looking for the third option in our life? Because as and when you are changing your option, your source of income you are reducing. Right? When suppose you could have got selected in your first option, then definitely your pay package was more than this, whatever you are doing right now. Here also, if you are going to play with this time, then definitely you will switch on to the lower side of the income. Right, students? Hello? Yes, sir. So if you are not going to do well over here, then else, फिर से एक और else आएगा, उधर भी well else आएगा, फिर बहुत सारे else. So you wanted to try else in your life,
और यू वांट टू गेट सक्सीड इन इफ इन योर लाइफ. बोलिए सर, करना क्या है? इफ का ही कंडीशन सेटिस्फाइड कर देना है मुझे, एल्स में नहीं जाना है, राइट? एल्स किसके लिए होता है? हमेशा इफ. और बच्चे हमेशा एल्स की तरफ सोचते हैं, नेगेटिव थॉट होता है. सर अगर ये नहीं होगा तो क्या? तो ये है फिर. अगर ए भी नहीं होगा तो क्या? ये है. हमेशा लोअर साइड सोचते हैं. तो आप वो सोचो ही मत. देयर शुड नॉट बी एनी नेगेटिव मेंटालिटी. गो फॉर द हायर वन. ओके स्टूडेंट्स, इज दैट क्लियर? आई विल राइट द प्रोग्राम फॉर यू ऑल. लेट मी टेक वन प्रोग्राम. One program where the program says I will give you a number. चलो पहले ही हमारा एक और प्रोग्राम बचा हुआ था, that is sine cosine वाला. उससे how many students are there right now? Let me check first. Then I accordingly I'll write the program. How many are there? 44. फिर नहीं लिखेंगे, फिर छोटा ही काम करेंगे. Tell me other doubts. बात करो तुम लोग students. Hello. Hello. Please clear your doubts. Clear your doubts. I am here to clear your doubts. चलो मुझे देखना है, छोटा छोटा प्रोग्राम लिखते हैं. आई विल गिव यू द नंबर. से आई विल नॉट गिव द नंबर. बिटवीन 1 to 100 हाउ मेनी नंबर्स आर डिविजिबल बाय से 5 or 6 or 7 or 8. कितने नंबर डिविजिबल बाई 7 है? एंड वो जो डिविजिबल बाई 7 है उनका सम क्या है? ओके okay? चलो अगर मैं चेक करता हूं, मैं मुझे क्या काम करना है? आपको एक आई चाहिए और एक सम चाहिए. आई विल स्टार्ट फ्रॉम 1, इट विल गो अप टू 100 एंड सम विल समिंग अप द नंबर्स विच आर डिविजिबल बाई 4 or 5, जो भी मैं चेक करूंगा. ओके एंड देन अब देखो ये प्रोग्राम कितना छोटा है. मैं i इज इक्वल टू 1 किया. i इज लेस और इज इक्वल टू, चलो मैं मे बी थोड़ा छोटा करके पहले देखते हैं, 20 तक चलते हैं. देन लेटर ऑन आई विल इंक्रीज एंड देन आई एम सेइंग चेक करना है बाबा. इफ इफ देखो इफ आ गया, मुझे किस कुछ को ऐड करना है. आई एम एडिंग ओनली दोज नंबर्स विच आर डिविजिबल बाई 5. सो इफ चेक किया मैंने पहले आई को किया, जो आई मुझे इफ पूछ रहा था उसकी बात कर रहे हैं. इफ आई यानी इज डिविजिबल बाई 4, इज आई इज डिविजिबल बाई 4? अगर यस, इज 1 इज डिविजिबल बाई 4? नो. 2 इज डिविजिबल बाई 4? नो. 3 इज डिविजिबल? नो. 4 यस. तो यस है तो फिर वो सम को, वो आई को आप सम में ऐड कर लो. राइट स्टूडेंट्स, मैंने आई 1 से स्टार्ट किया. इज 1 इज डिविजिबल बाय 4? नहीं है सर. 2 भी नहीं है, 3 भी नहीं है, 4 है क्या? है. उसके बाद में 5 आएगा, वो भी नहीं होगा. 6 नहीं होगा, 7 नहीं होगा, 8 होगा. राइट. सो द 1 विच आर डिविजिबल विल बी एडेड विद सम. सो जस्ट देखो मैंने आंसर प्रिंट कर लिया. सम इज इक्वल टू परसेंट डी सम and get ch, or I will add one clear screen. चलो students, अगर इसको मैं और छोटा try करूं, 10 तक check करते हैं. So how, which are the number divisible by 4? बोलिए sir. Hello students, which are the number divisible by 4 between 1 to 10? 8. एक ही बच्चा बात कर रहा है. I will take everyone on the video. Then I know how to control the class. Others, those who are sleeping. Which are the number divisible by 4? 4 and 8. What is its total? 4 and 8. What is its total? 12. 12. Well, just check up ki whether we are getting 12 here. Oh, I have not saved my program. Let me save the program first. Run. Just check the output whether we are getting 12. Yes, it is 12, right? Yes, sir. Yes, it is 12.
अगर मुझे 5 का डिविजिबिलिटी चेक करना है तो विच आर द नंबर डिविजिबल बाय 5 बिटवीन 1 एंड 10? 5 एंड 10. So five. what is its total then? 15. जरा चेक करके देखो. Is it 15? Yes sir. Yes sir. Yes. That means now अगर मुझे 6 का divisibility चेक करना है between 1 and 10, so which are the number divisible by 6 between 1 and 10? 6 only. 6. So what is its answer then? What should be your answer? Answer क्या रहना चाहिए? 6. Just six. Check whether your answer is 6. Yes, it is 6, right? Yes, sir. अगर मैं इसको चेंज कर दिया, 20 तक टेस्ट कर रहे हैं हम लोग. Now I am testing for 7. How many numbers are divisible by 7? So now up to 20, how many are divisible by 7? 7 and 14. Oh. And then what should be their total? 21. चलो चेक करते हैं हम लोग. Are we getting the answer? Yes, sir. So, see, look at this now. So, user may ask you any kind of program, check how many numbers are divisible. It's not between 1 and 10. I may change this limit. I may tell between maybe 100 and 200. So, mera program right hai. Ab aapko trust hona chahiye, right? I have tested so many times. And I want to check how many numbers are divisible between 100 and 200 or 100 and 150 तक में 7 से डिविजिबल वाले कितने नंबर हैं. एंड अगर मुझे उनको प्रिंट भी करना है तो मैं प्रिंट भी करके दिखाता हूँ. चलो प्रिंट भी कर देता हूँ मैं आपको, कौन कौन से नंबर हैं वो प्रिंट कर देता हूँ. ठीक है, सो देयर विल नॉट बी एनी प्रॉब्लम. मैंने इनको साथ में प्रिंट करना चालू कर दिया. प्रिंट % डी थोड़ा स्पेस रखा है सो देट द नेक्स्ट नंबर साइड में आएगा. प्रिंट वो जो आई डिविजिबल होएगा वो प्रिंट होता रहेगा. जो आई डिविजिबल होगा वो प्रिंट हो जाएगा. बिटवीन 100 एंड 150 जो नंबर 7 से डिविजिबल होंगे वो ऐड भी होंगे और प्रिंट भी होंगे, राइट? चलो अब चेक करते हैं. कौन कौन डिविजिबल है भाई? 105 डिविजिबल है क्या 7 से? यस है, राइट? यस. क्यों? 7 10 जा 70 एंड 7 5 जा 35. 70 एंड 35 105 होता है, राइट? Yes. होता है नहीं होता है? यस सर. राइट? यस. और जब 105 मिल गया तो +7 +7 ऐड करते रहो, यू विल गेट एन आइडिया कि ये प्रोग्राम राइट होगा कि नहीं होगा, राइट? इज दैट क्लियर स्टूडेंट? यस सर. यस. तो ये है, देखो कैसे हम प्रोग्राम को चेक करते हैं, खुद के प्रोग्राम. अगर यहाँ पे भी नहीं समझा जिन बच्चों को, तो एक काम करो सर, फिर आप 1 से ही कर लो, 100 की बात छोड़ दो, 1 से लेके 50 तक का चेक कर लो और 7 को छोड़ दो. चलो अब मैं 8 के बारे में देखता हूँ. 8, हाउ मेनी नंबर्स बिटवीन 1 टू 150 आर डिविजिबल बाय 8 एंड व्हाट इज देयर सम? दैट इज व्हाट आई वांट टू चेक. देखो बाबा, 8 से 1 से 50 तक कौन कौन डिविजिबल है? 8, 16, 24, 32, 40 एंड 48. सो उनका सम अप हो जाएगा, राइट? यस सर. यस सर. कुछ डाउट है किसी को? किसी को कुछ डाउट नहीं है, ठीक है? चलो मैं अब अलग से गेम कर रहा हूं, छोटा प्रोग्राम, सो दैट यू ऑल कैन अंडरस्टैंड. आई विल गिव यू वन नंबर, यू हैव टू टेक द नंबर फ्रॉम द यूजर. एक नंबर आप यूजर से ले लो और मुझे उसके डिवाइजर बताओ कि मतलब वो नंबर को कौन कौन डिवाइड कर रहा है. इट इज गेटिंग डिवाइडेड फ्रॉम विच अदर नंबर. दैट मीन्स व्हाट आर द डिवाइजर्स फॉर अ गिवन नंबर. दैट मीन्स सपोज मैंने 12 लिया है तो आप बताओगे 1 है, 2 भी है, 3 भी है, 4 भी है, 6 भी है और 12 खुद है, राइट? यस नो? यस. हाँ, तो और मुझे साथ में ए भी बताना, वो डिवाइजर जो है उनको डिस्प्ले भी करना, जो डिवाइजर हैं और कितने हैं काउंट भी बता देना और उनका सम भी कर लेना. इतनी सारी चीजें चाहिए. तो इसमें मुझे देखो, आप माइंड लगाओ सर क्या कह रहे हैं. सर कह रहे हैं कि नंबर आएगा और उसके डिवाइजर बताने हैं, तो लॉजिक कैसे चलेगी? आप 1 से स्टार्ट कर दोगे डिवाइड करना वो नंबर को और वो नंबर तक नंबर को डिवाइड करना है. जैसे मैंने 50 दिया तो पहले 1 से ट्राई करोगे, फिर 2 से करोगे, फिर 3 से करोगे. कहां तक ट्राई करना है? 50 तक ट्राई करना है, राइट? यस नो?
स्टूडेंट पहले सोचो, जैसे सर ने नंबर 35 दे दिया और सर बोल रहे हैं इसके डिवाइजर बताओ, तो ऐसा ब्लैंक नहीं बैठना है, मतलब हमको दिमाग लग जाना चाहिए, मुझे इसको 1 से भी चेक करूंगा, 2 से भी, अप टू 35 तक चेक करूंगा, मतलब कहां तक चेक करना है, लिमिट क्या होगी, लिमिट इज ऑलवेज अप टू द नंबर, फिर मैं चेक क्या करूंगा, मैं चेक वो करूंगा कि हर एक नंबर को मैं आई से डिवाइड करूंगा, आई विल बी 1 फर्स्ट, देन 2, देन 3, देन 4 एंड सो ऑन, तो हर एक नंबर को मैं आई से चेक करके देखूंगा, इज इट डिविजिबल, अगर जो भी उसको डिवाइड करेगा मतलब रिमाइंडर 0 आएगा, तो फिर मैं उसको प्रिंट कर लूंगा, फिर मैं उसको सम कर लूंगा, सब कुछ अपने काम का हिसाब से मैं करूंगा, राइट स्टूडेंट्स, इज दैट क्लियर? चलो अब अगर इतना समझ में आ रहा है तो मैं एक प्रोग्राम लिख रहा हूं, जरा आप लोग मुझे हिंट दो, देखते हैं कितने बच्चे मुझे हेल्प कर पाते हैं। तो मैंने एक नंबर ले लिया, आप नंबर दोगे, एक आई की जरूरत पड़ेगी, बिकॉज आई विल रन फ्रॉम 1 टू दिस नंबर, देन आई विल बी रिक्वायरिंग 1 सम, समेशन इज 0, एक सम की जरूरत पड़ेगी, और सम के बाद में मैंने बोला कि सर डिस्प्ले कर दो, डिस्प्ले में तो आई डोंट रिक्वायर एनी वेरिएबल, सम इज 0, मैंने बोला काउंट, काउंटर कर लो, मतलब CTR, मतलब एक वेरिएबल जो भी बोलो आप, सी राइट नाउ हाउ मेनी आर देयर, राइट नाउ काउंट इज 0, कितने डिवाइजर मिले वो नंबर के मुझे नहीं पता, अभी मेरा काउंट 0 है, ठीक है, चलो मैं यहां तक गया, देन आई सेट क्लियर स्क्रीन, सी स्टैंड्स फॉर काउंट, आई एम काउंटिंग ऑल्सो, हाउ मेनी आर देयर, printf एंटर नंबर, आप नंबर एक दे दो मुझे, एंड आई विल फाइंड आउट द डिवाइजर्स, देन आई एम रीडिंग माई नंबर, वॉट नंबर यू हैव एंटर्ड, so percent d ampersand n and then for loop for please come and help me out, aap one se start karo khud ko aur number tak jana, kya karna hai sir mujhe, aap dekho ki ye number ye jo n hai kitne i se divide ho raha hai, matlab whether i, when i is 1 then number is divisible, is i is 2 then also is divisible, so whichever I is dividing my number, then those I will display, मतलब वो divisors हैं मेरे, उनको मैं display करूँगा, उनको मैं space करके display करूँगा, वो सब I मेरे display होंगे, और क्या करूँगा मैं C, जो अगर divisor है मतलब divide कर रहा है, तो मैं जो क्या करना चाहिए, मेरे counter को count कर देना चाहिए, plus 1, सर एक मिल गया, फिर दूसरा आएगा वो भी डिवाइड करेगा, तो मैं फिर से बोलूंगा प्लस वन प्लस वन प्लस वन, राइट स्टूडेंट्स, जितने लोग डिवाइड करते जाएंगे उसको मैं काउंटिंग करते जाऊंगा, और उतने लोगों को मैं सम के अंदर ऐड करते जाऊंगा, इज दैट क्लियर स्टूडेंट्स? हेलो, यस सर, क्या डिफिकल्टी है इसमें, जो भी नंबर मेरे आई को, जो भी एन को डिवाइड करेगा आई, वो सभी आईज को मैं डिस्प्ले करूंगा, उनको व्हेनेवर इट इज डिविजिबल इमीडिएटली आई विल मेक अ काउंट प्लस वन कर दूंगा, and immediately I'll add that number to sum. I have done with everything. Just I need to display. But I'll have to display number of divisors. Number of divisors. कितने हैं हमारे पास? वो भी हम बताते हैं आपको. Number of divisors is C. C को पता है कितना counting हुआ है. और एक और हम बात करते हैं sum of divisors. Sum of divisors, that is again percent d, and who knows this, sum knows this, ki what is their sum, and let me change them in the new line first, both of them, aur fir ek aur line aata hai end mein, wo sabko pata chal gaya hai, get ch, and then I'll have to close my program, theek hai, chalo ye pehle isko to mujhe save nahi kiya, divisors dot c, run karo, run kiya, it is asking you, give me the number, I said 5, how many divisors hain 5 ke, koi bata sakta hai, 2, 1 and 5, 1 and 5, what should be their sum, 6, chalo, check karo, dekho aapka answer barabar aa raha hai, yes, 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 दूसरा नंबर ट्राई करो, चलो मैंने ट्राई किया सर 12, विच आर द डिवाइजर्स स्टूडेंट्स, 1, 1, 2, 4, 3 किधर है, 3 किधर है,
1, 2, 3, 4, 6, 12. Okay. So summation, so I cannot expect from you all, that is, what is the summation of 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 6 plus 12. Can you add this? 1 plus 2 is 3, 3 plus 3 is 6, 6 plus 4 is 10, 10 plus 6 is 16, 16 plus 12 is 28, right? Yes. Chalo, check karte. Pehle khud aana chahiye, tab dusre ko dependent hona chahiye, right? So just check with students. Are we getting my answers? Yes, sir. Yes. So now, ab agar mujhe aa gaya, to I should trust my program. Ab koi bhi dusra number enter karo. Main suppose I have entered 24. Just check 24 ke liye kya ho raha hai. You have 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 and 24. Right? 8 bhi aa gaya aur 24 bhi add ho gaya. And sum up karoge, if you want, you can check. So, given a number, question is, given a number, find out its divisors, find out sum of divisors, find out count of divisors, right? Kar sakte hain, students? Hello? Yes. How many are connected right now? Kitne log connect hain abhi mere saath? 51 hua hai. Bahut चलो एक और प्रोग्राम डिवाइजर पे चल रहा हूं तो मैं एक और प्रोग्राम लेता हूं. आई विल टेक टू नंबर्स नाउ, टू नंबर्स, ओके. एंड व्हाट आई विल डू, आई विल फाइंड आउट द डिवाइजर्स ऑफ बोथ द नंबर्स, डिवाइजर ऑफ माय फर्स्ट नंबर, डिवाइजर ऑफ माय सेकंड नंबर. आई विल ऐड द डिवाइजर्स ऑफ द फर्स्ट नंबर एज वेल एज द डिवाइजर्स ऑफ द सेकंड नंबर. मैं दोनों के डिवाइजर्स को ऐड करूंगा और अगर दोनों के डिवाइजर का जो सम है, If it is equal, दोनों equal है, मतलब पहले number के divisors का sum, second numbers के divisor का sum, दोनों equal है, then I'll call those two numbers are buddies, B-U-D-D-I-E-S, then these two numbers, I will call it as buddies. So many times you get a program that it accept two numbers and check whether these two numbers are buddies or not. What is the buddies, sir? Buddies मतलब पहले number के divisors, और दूसरे नंबर के डिवाइजर्स को ऐड करो, दोनों के डिवाइजर्स को सेपरेटली ऐड करो एंड चेक वेदर देयर टोटल इज इक्वल और नॉट. राइट स्टूडेंट्स, हेलो हेलो, यस. बडीज में लास्ट प्रोग्राम आज का कर रहा हूं. आई विल टेक टू नंबर्स, मे बी ए कॉमा कॉमा बी. मैंने दो नंबर लिया हुआ है आपसे, ए और बी नंबर लिया. ए का जो सम होगा वो मे बी सम ए कर देता हूं, सम ए रहेगा, भी काउंट का मुझे कोई जरूरत नहीं, आई एम नॉट इंटरेस्टेड इन काउंट. एंड बी का जो सम रहेगा वो सम बी के पास होगा. इज दैट क्लियर स्टूडेंट्स? हेलो, यस सर. और मैंने अब मैंने बोला कि सर आप मुझे दो नंबर दे दो, तो पहला ए में रहेगा और दूसरा मेरा बी में रहेगा. डन. पहले की स्टोरी खत्म करो. पहला पहला स्टार्ट करेगा ए वन से और जाएगा ए तक और मैं देखूंगा मेरे ए को कितने लोग डिवाइड कर रहे हैं. मुझे काउंट आउट नहीं करना है. चाहिए तो आप रखो ये थोड़ी देर के लिए, बाद में हम निकाल देंगे इसको. बैठ, ए के डिवाइजर्स नोट डाउन कर लिया, काउंट नहीं चाहिए, काउंट हटा दूंगा. मैं काउंट हटा देता हूं. मैंने वही चीज दो बार लिखा है स्टूडेंट्स. क्यों दो बार लिखा है? पहले आप पहले नंबर के डिवाइजर्स लोगे, उनको सम ए में रखा, फिर वही चीज आपको दूसरे के लिए भी करना है और बी को चेक करोगे कौन कौन डिवाइड कर रहा है और वो नंबर्स को डिस्प्ले करते चले जाओगे आप. एंड देन बी के जो डिवाइजर्स है उनको सब बी में रखो. राइट और अब मेरे ए के भी डिवाइजर रेडी हैं, बी के भी डिवाइजर रेडी हैं. अब मुझे नहीं पता कि ये बडीज हैं कि नहीं. बडीज कब बोलूंगा? जब दोनों के सम इक्वल होंगे. राइट, तो
इक्वल करने के लिए फिर से अब मुझे कंपैरिजन करना पड़ेगा, बोलने से पहले मुझे चेक करना पड़ेगा, मुझे इफ की जरूरत आ गई है। इफ सम ऑफ ए इज इक्वल टू सम ऑफ बी डबल इक्वल टू, देन आई विल से व्हाट प्रिंटएफ %D and %D आर बडीज, दैट इज ए कॉमा बी आर बडीज। ने पूछा था सर इफ एल्स, देखो बार बार हमारे इफ की हमको जरूरत पड़ रही है प्रोग्राम में। एल्स आई से, एल्स क्या बोलना है, एल्स %D and %D आर नॉट बडीज। ओके नाउ स्टूडेंट्स, एक काम करो, पहले आप जरा मुझे बताओ, मैं भी सर्च करके बताओ तुम्हारे पास कंप्यूटर है कि कौन से दो नंबर बडीज हैं, वो पहले चेक करके आप मुझे बताओ। जस्ट चेक एट योर एंड विच टू नंबर्स आर बडीज। हेलो स्टूडेंट्स, यस सर, चेकिंग, सर्च कर लो बडीज नंबर्स। Which two numbers are buddies? कितना टाइम लगता है बेटा स्टूडेंट्स? सर 48 and 75। चेक करते हैं हम लोग, है ना, रन 48 and 75। वाओ, एक मिनट जरा मुझे इनको सबको ठीक करना पड़ेगा पहले। ये बोला दोनों बडीज हैं, जरा चेक करो इनके समेशन स्टूडेंट्स, दोनों के टोटल चेक करो। 1 + 2 + 3 is 6, 6 + 4 is 10, 10 + 6 is 16, 16 + 8 is 24, 24 + 12, 36, 36 + 16, 36 + 16, 42, 52, 52 + 24, 56, 66, 76, 76 + 48, स्टूडेंट 76 + 48, 84 कहां तक जा रहा है, 76 + 48। हेलो, अरे बाबा कैलकुलेटर से ऐड करके देख लो बस, 120। और दूसरे का टोटल चेक करो, हो रहा है 124, राइट? 75 + 25 is 100 + 15 + 15 + 5 is 120 and plus, तो इसलिए बता रहे, देखो दोनों बडीज हैं, राइट
Right, my students? Yes, sir. Yes, sir. और कोई बडीज नंबर है तुम्हारे पास? है क्या स्टूडेंट्स? ऑन बडीज तो तुरंत बता देगा, कोई भी दो नंबर आप एंटर कर दो, मैंने बोला चलो 10 एंड 12, बोलते नॉट बडीज, क्योंकि 10 के डिवाइजर्स है 1, 2, 5, 10 एंड इसके दूसरे हैं, दोनों का सम इक्वल ही नहीं हो रहा है, राइट? राइट स्टूडेंट्स? हेलो, यस सर, आई होप, आई डोंट थिंक दिस प्रॉब्लम. बोलो सर. 9:25 यू हैव अ लेक्चर, सो आई एम क्लोजिंग माय सेशन. ओके स्टूडेंट्स, इट्स डन नाउ. यस सर. चलो, थैंक यू. थैंक यू सर. थैंक यू सर.